Guys, I want to show you something. Yeah, I've got my play button. At morning I was cool and somebody asked me that, are you Amaan Ullah? I said yes. And I got this at the morning. Still, I have not seen inside, and I thought why not to open it in front of you guys, because it is because of you and it is our play button. So let's open this, okay? Whoa, I can't believe that. I can't believe on my eyes. I never knew that I would get this, but today I'm having this, and whoa, the feelings are very amazing. Yeah. वो फीलिंग्स बहुत अच्छी होती हैं जब इंसान को जो चीज़ चाहिए होती है और उसे वो मिल जाती है, और इसे मुझ तक पहुंचाने में आप सबका बहुत साथ था, बहुत साथ है. थैंक यू सो मच ऑल ऑफ़ यू, एंड आई विल ट्राई माई बेस्ट कि आप जितनी वीडियोस का कहते हैं मैं उतनी बना पाऊँ. ये कहाँ से खुलेगा? यहाँ से. थोड़ी देर बाद हम बात करते हैं. इसको खोलने की फ़िलहाल जद्दोजहद चल रही है, और अच्छी बात तो ये है कि ये आ चुका है. बिफोर आई थॉट कि एड्रेस मेरा इतना घुमा के है तो शायद ये नहीं आएगा, ये शायद भटक जाएगा और दोबारा से मुझे कॉल आएगी या तो ईमेल आएगा कि अमान कंफर्म योर एड्रेस. लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि ये खामोशी के साथ खुद मेरे घर पे आ गया, और बस मुझे कॉल आई, आर यू अमान उल्लाह? आई सेड यस. मैंने नीचे देखा तो बंदा पार्सल लेके खड़ा हुआ था. वाओ, फीलिंग वाज अमेजिंग. यू गाइस विल नॉट बिलीव, बट ये मैंने अपनी फैमिली के सामने भी नहीं खोला. मुझे सब बोले थे खोलो, अंदर क्या है, अंदर क्या है. दे नो प्ले बटन है, बट दे वांटेड टू सी. वो काफ़ी एक्साइटेड थे. मैंने कहा नो, ये मैं खोलूँगा तो सिर्फ व्यूवर्स के सामने ही खोलूँगा. आई जस्ट ओपन दिस अवार्ड इन फ्रंट ऑफ माई व्यूवर्स, नॉट इन फ्रंट ऑफ एनीवन एल्स. But my family members are also my viewers, so it is quite injustice with them, but it's okay. That's family. This family is first, and then that's okay. तो आप भी फैमिली हैं तो आपके सामने खोलूँ या उनके सामने खोलूँ, it's not a big deal. यार टेप तो बहुत ज़्यादा लगे रहे हैं इसके ऊपर, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द से खोल दूँ. Let's this. और आपको पता है कि इसके जो कस्टम चार्जेस थे वो ही पता नहीं कितने ज़्यादा थे, क्योंकि जब अमेरिका से ऐसी बातें यहाँ पे भिजवाया गया है तो आप सोचें. लेकिन कस्टम चार्जेस भी यूट्यूब ने खुद पे किए और मुझ तक ये इंटरनेशनल अवार्ड भिजवाया. थैंक यू सो मच यू फॉर दिस. आई कैरिड इट लाइक. Thanks for this. Okay, thank you so much YouTube for sending me this. ये अब इसे खोलने वाले हैं हम. कैसे खोलें? पहले यहाँ से खुलेगा. वो अब तक मैंने ऐसे वीडियोस में देखा था लोग इसकी अनबॉक्सिंग करें, और आज मैं खुद इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, तो ये फीलिंग्स वाकई बहुत अच्छी है. Let's read something here. There is a card. Congratulations on your subscribers milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement. इसे थोड़ी देर बाद पढ़ते हैं. अभी फ़िलहाल सारा टाइम अपने व्यूवर्स के साथ. वाओ, whoa, there is something in front of me. You have just done something that very few creators accomplished. You have an astonishing 1 lakh people subscribe to your channel. Thank you so much all of you. ये statement, whoa, can you guys see this? It's amazing. I can see it's like a mirror, okay? इसे मैं संभाल के रखूँगा अपने पास. I will not
hang it on a wall because it's very special and I don't want to lose it. Okay, یہ کہیں ٹوٹ پھوٹ نہ جائے, اس لیے میں اسے ہمیشہ اپنے پاس سنبھال کے رکھوں گا. اور یہ چیز مجھے یاد دلائے گی کہ میرا اور ایک آپ کا ایک وقت میں ساتھ تھا. کیا پتہ ان فیوچر میں ہوں یا نہ ہوں, یا تو شاید میں اتنا بیزی ہو جاؤں کہ میں آپ کے ساتھ نہ ہوں. تو یہ چیز مجھے ہمیشہ یاد دلائے گی کہ ایک وقت تھا جو میں نے آپ کے ساتھ اسپینڈ کیا تھا, ایک وقت تھا جب مجھے لوگ میرے ساتھ تھے میرے, اور ان کے ساتھ میرا ایک کنیکشن تھا. there was a connection between me and you guys. but I will try my best boys کہ میں جس طرح ابھی فی الحال کچھ ٹائم تک ویڈیوز نہیں آ گئی, تو I will make in future the best videos for you guys and I will not stop this. لیکن مصروفیات اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ میں ویڈیوز نہیں بنا پاتا. لیکن اب جب میں نے یہ دیکھا ہے تو آئی تھنک میں اتنا موٹیویٹ ہو جاؤں رات تک کہ اچھا اس کے ساتھ کہ میں زیادہ ویڈیوز بناؤں. اچھا اس کے ساتھ ایک یہ چیز ملی ہے, یہ اس لیے ہے تاکہ یہ چیز ایکسپائر نہ ہو. اوکے سو گائز, یہ تھی میری انباکسنگ. اٹ واز مائی انباکسنگ آف سلور بٹن. سو آئی ہوپ یو انجوائڈ دس. And if you have, then give a big thumbs up. And if you have not subscribed my channel, so please subscribe my channel so that I can get the gold button also. But मेरे लिए ये भी काफ़ी है. ओके, मेरे लिए ये भी नहीं बल्कि मेरे लिए आप काफ़ी हैं. अगर ये मुझे नहीं भी आता तो मुझे खुशी तो उस वक्त हो गई थी जब 1 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हुए थे, मतलब 1 लाख लोग मुझसे जुड़ गए थे. सो थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू. ये मेरा और आपका एक अवार्ड जो मेरी और आपकी एक निशानी हमेशा मेरे पास रहेगी और मुझे याद दिलाएगी कि किसी वक्त हमारा एक अच्छा सा साथ था जो कभी ख़त्म नहीं होगा, मेरी आखिरी सांस तक भी ख़त्म नहीं होगा. सो अल्लाह हाफ़िज़, टिल माय नेक्स्ट वीडियो.